नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से अपना चैनल मथुरा पैरोट बर्ड लवर में। तो दोस्तों आज हम आपको अपनी कॉलोनी की ब्रीडिंग प्रोग्रेस दिखाने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं पहली मटकी से। तो दोस्तों पहली मटकी में दोस्तों फीमेल देखते हैं चेक करके। जी हाँ दोस्तों, लाजवाब। पहली मटकी में दोस्तों आपको बच्चे देखने को मिल रहे हैं। अंडे भी 4-5 है। ये मटकी खाली, इसमें दोस्तों बच्चे निकल चुके हैं और अंडे आना स्टार्ट हो गए हैं। दोस्तों लाजवाब दोस्तों, इसमें भी दोस्तों फीमेल बच्चों को लेकर के बैठी हुई है। कितनी बेहतरीन कलर की फ़ीमेल है। जी हाँ दोस्तों, इसमें भी फीमेल अंडे लेकर के बैठी हुई है। चलते हैं आगे की तरफ। इसमें भी दोस्तों स्पेंगल की बेहतरीन कलर की फ़ीमेल है दोस्तों। इसमें दोस्तों अंडे लेकर के बैठी हुई हैं। ये देखो दोस्तों, येलो हेड में दोस्तों कितनी बेहतरीन कलर की फ़ीमेल है दोस्तों। ये अंडे लेकर के बैठी हुई है। ये देखो दोस्तों, रेमो का दोस्तों मेल है और येलो हेड में दोस्तों फीमेल अंडे लेकर के बैठी हुई है। दोस्तों ये फीमेल भी अंडे लेकर के बैठी हुई है। दोस्तों ये फीमेल भी अंडे लेकर के बैठी हुई है। चलते हैं आगे की तरफ दोस्तों। इसमें भी दोस्तों देखो बेहतरीन दोस्तों लाजवाब अंडे लेकर के बैठी हुई है। दोस्तों हमारी फीमेलों का बर्ड का दोस्तों कलर इतना लाजवाब मिलेगा। दोस्तों इसमें भी दोस्तों फीमेल अंडे लेकर के बैठी हुई है। जी हाँ दोस्तों, इसमें दोस्तों फीमेल बच्चे को लेकर के बैठी हुई है। तो दोस्तों तीसरे क्लच की ब्रीडिंग बहुत बेहतरीन हमारी कॉलोनी में चल रही है दोस्तों, वो आपको हम दिखा रहे हैं। इसमें भी दोस्तों फीमेल अंडे लेकर के बैठी हुई है। इसमें भी दोस्तों फीमेल देखते हैं दोस्तों, बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों, बच्चे लेकर के बैठी हुई है। लाजवाब दोस्तों लाजवाब, कितनी बेहतरीन कलर की फ़ीमेल है दोस्तों स्पेंगल की। ये भी बच्चे लेकर के बैठी हुई है। चलते हैं आगे की तरफ दोस्तों। लाजवाब दोस्तों, इसमें भी दोस्तों फीमेल बच्चे लेकर के बैठी हुई है। इनका कलर भी लाजवाब होगा दोस्तों बड़े होने पर। इसमें भी दोस्तों फीमेल अंडे लेकर के बैठी हुई है। इसमें दोस्तों 2 बच्चे हैं, इनके साथ में प्लकिंग हुई है। तो दोस्तों चलता है कॉलोनी में। ये दोस्तों मटकी खाली, ये दोस्तों मटकी खाली। ये देखिए दोस्तों, इसमें भी दोस्तों 2 बच्चे हैं और 4 अंडे उसमें अवेलेबल हैं अभी। इसमें भी दोस्तों स्पेंगल की फ़ीमेल अंडे लेकर के बैठी हुई है। इसमें भी दोस्तों अंडे आ चुके हैं। इसमें भी दोस्तों फीमेल अंडे लेकर के बैठी हुई है। चलते हैं आगे तरफ। इसमें दोस्तों बच्चे लेकर के बैठी है। इसमें भी दोस्तों अंडे लेकर के बैठी हुई है। दोस्तों मटकियों को हम डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं, जैसे भी है दोस्तों हम आपको दिखा रहे हैं। इनको फीमेल को दोस्तों डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं दोस्तों। इसमें भी 5 से 6 बच्चे हैं और प्लकिंग हुई है। ये मटकी खाली, ये भी मटकी खाली। इसमें दोस्तों फीमेल अंडे लेकर के बैठी हुई है। आगे चलते हैं दोस्तों। इसमें भी दोस्तों फीमेल अंडे लेकर के बैठी हुई है। इसमें भी दोस्तों फीमेल बच्चे को लेकर के बैठी हुई है। इसमें भी दोस्तों फीमेल अंडे को लेकर के बैठी हुई है। इसमें भी दोस्तों फीमेल अंडे को लेकर के बैठी हुई है। ये मटकी खाली। इसमें भी दोस्तों फीमेल बच्चों को लेकर के बैठी हुई है। चलते हैं दोस्तों आगे की तरफ। इसमें भी दोस्तों फीमेल अंडे को लेकर के बैठी हुई है। इसमें दोस्तों फीमेल 4 से 5 बच्चों को लेकर के बैठी हुई है। ये मटकी खाली। तो दोस्तों अब ऊपर की मटकियाँ रह गई हैं, हाथ नहीं आ रहा है कुर्सी लेके दोस्तों, उन्हें भी हम चेक करेंगे। चलते हैं दोस्तों ऊपर की तरफ। तो ये दोस्तों मटकी रही। जी हाँ दोस्तों, इसमें भी दोस्तों 4 से 5 बच्चे हैं। इसमें दोस्तों फीमेल अंडे को लेकर बैठी हुई है, हो सकता है बच्चे भी हों। इसमें भी दोस्तों फीमेल बच्चों को लेकर के बैठी हुई है। चलते हैं आगे की तरफ। जी हाँ दोस्तों, इसमें भी फीमेल 2 से 3 बच्चों को लेकर के बैठी हुई है। बेहतरीन कलर की फ़ीमेल है स्पेंगल की, ब्लू सीरीज में। ये दोस्तों मटकी खाली। तो दोस्तों हाथ ढंग से नहीं पहुंच पा रहा है इस मटकी को दोस्तों, आप ही देख के बताइएगा इसमें कितने बच्चे हैं। हाथ नहीं पहुंच रहा है। तो दोस्तों चलते हैं आगे की तरफ। चलते हैं दोस्तों, एक ये वाली मटकी है दोस्तों। हाँ दोस्तों, इसमें भी दोस्तों बच्चे हैं। तो ज़्यादातर दोस्तों हमारी कॉलोनी में बच्चे अंडे भरपूर आ चुके हैं। बेहतरीन हमारी कॉलोनी में दोस्तों ब्रीडिंग चल रही है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, कितने बेहतरीन कलर के दोस्तों इसमें बर्ड हैं, बच्चे भी हैं। चलते हैं दोस्तों आगे की तरफ।
और दोस्तों बर्ड भी हमारे सारे हेल्दी हैं, ऐसी नहीं है। इसमें भी दोस्तों फीमेल बच्चे को लेकर के बैठी हुई है। ये मटकी खाली, ये मटकी दोस्तों खाली। इसमें दोस्तों अंडे ख़राब हैं, इनको फेंक देंगे। इसमें दोस्तों फीमेल बैठी हुई है खाली। आगे चलते हैं दोस्तों। या दोस्तों इसमें भी दोस्तों हाँ फीमेल अंडे लेकर के बैठी हुई है। इसमें दोस्तों फीमेल बच्चों को लेकर के बैठी हुई है। चलते हैं आगे की तरफ। इसमें दोस्तों फीमेल अंडे को लेकर के बैठी हुई है। इसमें दोस्तों फीमेल अंडे को लेकर के बैठी हुई है। तो दोस्तों ये रही हमारी ब्रीडिंग प्रोग्रेस। दोस्तों अगर हमारी ब्रीडिंग आपको ये प्रोग्रेस अच्छी लगी हो, कॉलोनी के बर्ड अच्छे लगे हो दोस्तों, आप हमें कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों ऐसी ही वीडियो हम आपके साथ में शेयर करते रहते हैं। जिस किसी भी भाई को बर्ड हमसे लेने हो वो हमसे संपर्क कर सकता है।